अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। आज की जो मेरी रेसिपी है वो है बहुत ही मज़ेदार, जूसी, टेस्टी और स्पाइसी चिकन विंग्स। विंग्स तो आपने बहुत दफ़ा खाए होंगे, लेकिन आज आपने मेरे तरीके से बनाने हैं। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही जल्दी तैयार हो जाते हैं, और आप यकीन करें कि घर वालों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। तो चले फिर रेसिपी को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पाइसी चिकन विंग्स बनाने के लिए मैंने 1 किलो चिकन विंग्स विद स्किन लिए थे। आप बगैर स्किन के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे तरीके से मैंने इनको धो लिया था। धोने के बाद आप देख सकते हैं कि मैं इनको पेपर टॉवल की मदद से अच्छे तरीके से ड्राई कर रही हूँ। ड्राई करने का स्टेप जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इससे चिकन विंग्स जो है वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, जूसी और क्रंची बनकर तैयार होते हैं। इसलिए आपने इनको बहुत ही अच्छा सा ड्राई करना है। चिकन विंग्स हमारे अच्छे से ड्राई हो गए हैं। अब हमने इनको प्लेट में निकाल लेना है। चिकन की हम मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए एक बॉल में मैंने 1/4 कप कॉर्नफ्लावर का शामिल कर दिया है। 1 टेबलस्पून भरकर मैंने गार्लिक पाउडर का शामिल कर दिया है। आप इसकी जगह पर फ्रेश गार्लिक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। 1/4 टेबलस्पून मैंने मिक्स हर्ब शामिल कर रही हूँ। साथ ही इसमें 1/2 टेबलस्पून पेपरिका पाउडर, 1/4 टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर देना है। कुटी हुई काली मिर्चें शामिल करनी है। 1/4 टेबलस्पून नमक शामिल कर देना है। 1/4 टेबलस्पून, और आप स्पाइसेस को अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पाउडर मसालों को अच्छा सा आपने मिक्स कर लेना है, ताकि इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अच्छी सी इसकी आपने मिक्सिंग करनी है। फिर मैं आपको बताती हूँ हमने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है। अब ड्राई किए हुए चिकन विंग्स को हमने पाउडर मसाले में शामिल कर देना है, और इसको अच्छे तरीके से आपने हाथों की मदद से मिक्स कर लेना है। अगर आप चाहें तो आप ग्लव्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मसालों को आपने अच्छे तरीके से कोट कर देना है विंग्स पे। आप यकीन करें, ये रेसिपी जो है वो बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम इसमें स्पाइसेस का इस्तेमाल होता है। अगर आप इस रेसिपी को एक दफ़ा बना लेंगे तो आप यकीन करें कि आप इसको बार बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा जूसी, टेस्टी और मज़े के विंग्स बनकर तैयार होते हैं। तमाम विंग्स पर हमने पाउडर मसाला लगा लिया है। बेकिंग ट्रे में मैंने बटर पेपर लगा दिया है। उस पर चिकन विंग्स जो है वो सारे के सारे हमने ऑर्गेनाइज कर देने हैं। बिल्कुल ऐसे ही आपने इसको ट्रे के ऊपर रखना है जैसे कि मैं रख रही हूँ। साथ ही इसमें जो बचा हुआ पाउडर का मसाला था वो भी हमने हाथ की मदद से एक एक चिकन विंग्स पर आपने लगा देना है। इसको ज़ाया नहीं करना है, इससे जो है फ्लेवर और ज़्यादा जो है विंग्स का बढ़ जाता है। इन विंग्स को बनाते वक्त आपको ना तो कोई ऑयल की ज़रूरत होगी, और ना ही आपको इन विंग्स को मैरिनेशन करने के लिए रखना पड़ेगा। आप इसको डायरेक्ट ही बना सकते हैं। दूसरी तरफ मैंने ओवन को प्री हीट कर लिया है, और 220 डिग्री टेम्परेचर पर आपने इसको पहले 25 मिनट पर तक एक साइड से पका लेना है, और फिर 25 मिनट तक दूसरी साइड पे पका लेना है। आप इसको एयर फ्रायर या पतीली में भी बना सकते हैं। मैं गैस ओवन में बना रही हूँ। गैस मार्क 7 पे आपने इसको प्री हीट करके आपने विंग्स को ओवन के अंदर रख देना है, और 25 मिनट का इस पे टाइमर लगा देना है। बीच बीच में से आप इसको चेक कर सकते हैं। विंग्स को पकते हुए तकरीबन 25 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इनको निकाल लूँगी और इसकी साइड को टर्न कर लूँगी। ट्रे को ओवन में से निकालते वक्त आपने बहुत एहतियात करनी है, क्योंकि ट्रे बहुत ज़्यादा गर्म है। अगर आपके पास ओवन ग्लव्स हैं तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना आप किचन टॉवल की मदद से भी एहतियात से इसको निकाल सकते हैं। विंग्स आप देख सकते हैं एक साइड से डन हो चुके हैं। तमाम विंग्स की साइड को हमने टर्न कर लेना है। यहाँ पर जो मैं विंग्स इस्तेमाल कर रही हूँ इनका साइज़ छोटा है। ये 50 मिनट्स में इंशाल्लाह तैयार हो जाएंगे। अगर आपके विंग्स बड़े हैं तो उसके लिए आपको ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा। अगर आप एयर फ्रायर में या पतीली में इनको बेक कर रहे हैं तो उस हिसाब से आपने टाइम को सेट कर लेना है, और बीच बीच में से आपने इसको चेक करते रहना है कि विंग्स आपके गल चुके हैं या नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह 25 मिनट हो चुके हैं। दोबारा से इसको ओवन में रखे हुए विंग्स हमारे बिल्कुल बनकर तैयार हो चुके हैं। कलर आप इनका चेक कर सकते हैं, और आप यकीन करें ये इतने मज़े के, जूसी और क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं कि इस रेसिपी के बाद आपको बाजार से विंग्स खरीदने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अब इन मज़ेदार जूसी क्रिस्पी और यमी स्पाइसी विंग्स को हम सर्व कर लेते हैं। ना सिर्फ ये देखने में बहुत मज़ेदार थे लेकिन खाने में तो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है। आपने मेरे कहने पे एक दफ़ा इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। आप यकीन करें, एक दफ़ा बनाने के बाद ये पूरे घर वालों की बहुत ज़्यादा फेवरेट रेसिपी होने वाली है। बहुत जल्दी तैयार हो जाती है, बहुत कम मसालों की ज़रूरत होती है लेकिन रिज़ल्ट्स बहुत ही अमेजिंग होते हैं। इसके साथ ही आज की रेसिपी हमारी होती है मुकम्मल। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब। फैमिली और फ्रेंड में शेयर करना तो मस्ट है। इसके साथ मुझे दीजिएगा इजाज़त। दुआओं में रखिएगा मुझे याद, अपना रखिएगा बहुत ढेर सारा ख्याल। फिर मिलते हैं एक और अच्छी सी मज़े की बहुत जल्दी बन जाने वाली रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।